दोस्तों ये पिजन्स बॉय शॉल्ट कबूतरों के नहाने के लिए, ये देख लो भैया हमारे कबूतर कैसे नहा रहे हैं भैया। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। इससे जब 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 कबूतर को आप इससे नहान कराएंगे, कबूतर के शरीर में जू मक्खी लीखे नहीं होंगी और आपके कबूतर स्वस्थ रहेंगे, फिट रहेंगे, वायरस बीमारी से बिल्कुल दूर रहेंगे। आप देख लो मेरे कबूतर पानी में किस तरीके से स्नान कर रहे हैं और इससे कभी कबूतर ये पानी पिएगा, कुछ भी नुकसान नहीं, कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है। मैंने प्रैक्टिकली भाई करके बताया मैंने अपने कबूतर को। मैंने लॉन्ग वीडियो मेरे यूट्यूब पे आप देख सकते हो भाई। मेरे पूरे कबूतर ये देखिए कितना मस्त नहा रहे, क्या बात है भैया।